हाथ गिराया, पीठ पे खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ। धीरे धीरे बढ़ाता है, द्वार पर जाके पहुंचे, जवाब दिया है कहो मेरी प्रेम की हृदय हमें क्यों बुला रहा है। उसी समय मंथरा ने कहा आगे अंदर चल, देखा कि कई को लेटी पड़ी है, तुम रो रही हो। कहने लगी हाँ बात क्या है, कहने लगी कुछ जब से मेरा इस घर में आना हुआ मेरे जीवन का बंटवारा हो गया, आज बुरी तरह से धाड़ मार के रोने लगी। तुम्हारे जैसे घर से मैं कहीं अकेले घर में हो तो ज्यादा अच्छी रहती। आज महाराज दशरथ के गले में अपनी बहियां फंसा ली और बुरी तरह से रोने लगी है। कहने लगी पिया तुमने ये किया। एक पिया की औरत पिया को प्राणों से बढ़ती प्यारी होती है, तुमने मेरा बेहाल
जब मेरा बेटा भरत यहाँ पर ननिहाल में तुमने खबर नहीं पठवाई और याद करो तुमसे